Hey everyone, welcome to Story B. Let's talk about how Selena Gomez is getting accused of copying and stealing someone else's work. Recently, Selena Gomez ka naya gana Love On release hua hai, and it is a beautiful song. But fir Sara karke ek Australian artist hai, जो शॉर्ट फिल्म्स, म्यूजिक वीडियोस में वगैरह काम कर चुकी है एज आर्ट डायरेक्टर. उसने एक रील डाला था इंस्टाग्राम पे स्टेटिंग हाउ शी फील्स दैट सेलिना गोमेज कॉपीड हर वर्क. अभी दो शॉर्ट फिल्म सारा के पेज पे अवेलेबल है. उसके अलावा कई अलग अलग म्यूजिक वीडियोस में ना कैमरा के पीछे से वो काम कर चुकी है. करंटली हर क्लेम इज कि उसका जो वर्क है ना उसको रेप्लिकेट किया गया है बाय मेकिंग स्लाइट चेंजेस. अकॉर्डिंग टू हर, लोकेशन जहाँ पे सेलिना का नया म्यूजिक वीडियो शूट हुआ है वो सेम है जहाँ पे सारा का शॉर्ट फिल्म शूट हुआ था. एंड लोकेशन के साथ साथ एस्थेटिक्स एंड सीन्स जो यूज हुए हैं वो भी उसके अकॉर्डिंग काफी सिमिलर दिख रहे हैं उसके कॉन्सेप्ट से. अभी नोट दिस कि आगे जो भी डिस्कशन होगा वो सारा के साइड का स्टोरी है. उसने जो क्लेम किया है वो देखेंगे. साइड बाय साइड कुछ सीन्स भी दिखाए सारा ने. जैसे ये बाथरूम वाला जो सीन है सेलिना गोमेज का, उसके ऊपर सारा का ये कहना था कि उसने भी ऐसा बाथरूम वाला शॉट लिया था. Then in the same room you have these shots of Selena in a matching white bathrobe and white head towel situation. And in my short film in the exact same room you have Nailea in a matching yellow bathrobe and a matching head towel. And then I pulled up the series with Luffy Cindy from 2018 that I shot in the Amalfi. We have the same type of breakfast bed, the same vibe, the same scenery in the background. And here in another vignette from my 2019 music video for Kygo, you have the phone mannerisms, the white tablecloth, salt pepper shakers and whatnot. It just kind of like feels a lot of same same. Then एक म्यूजिक वीडियो में सारा ने एक सीन दिखाया था जहाँ पे दो लड़कियाँ जो पिंक आउटफिट पहने हुए पिंक सोफा पे ना मेकआउट कर रही है. सिमिलर सीन लव ऑन में भी देखने मिला जहाँ पे दो लड़कियाँ प्रिंटेड आउटफिट पहन के प्रिंटेड सोफा पे किस कर रही है. उसके बाद शी शोड द सीन जहाँ पे सेलिना गोमेज पूरा व्हाइट आउटफिट पहन के व्हाइट फीमेल फ्रेंड से ना सराउंडेड है. एंड सिमिलर सीन सारा ने भी अपनी एक शॉर्ट फिल्म में ना पोर्ट्री किया है. There's also a scene where she is wearing all white and her dancers are wearing all white eating. And in my short film, I'm wearing all white and have a group of girlies wearing all white drinking. Then ye steps wala jo scene hai na, wo bhi uske according kafi similar hai. The stair shot framing also feels similar to a shot from one of my films. And ye bhi claim usne kiya that jo font usne apne short film ke liye use kiya tha Untangled, wo similar font Love On mein bhi dekhne mil raha hai. The red enchanted text, which kind of resembles Untangled. Then she showed a clip jahan pe ek room mein na Selena Gomez dance kari hai. एंड एक शॉर्ट फिल्म में सारा ने एक फीमेल कैरेक्टर को सेम रूम में डांस करते हुए दिखाया है. In Selena's music video, she is dancing in the living room, and in I Blank You, Nailea is dancing in the exact same living room, pulling the same kind of dance moves around the exact same furniture. एंड और भी ऐसे कई पॉइंट्स ना सारा ने रेज किए. अभी सारा का ये रील देखने के बाद कई लोगों ने ये बोलना शुरू कर दिया दैट ये सारे जो भी एलिगेशन है वो बेसलेस है, क्योंकि स्टेयर्स पे खड़े रहना ऐसा शॉट कई लोगों ने लिया है. And wearing a white outfit and dancing, अगर इसके बेसिस पे बोलेगी कि इसने उसको कॉपी किया है तो कई आर्टिस्ट पे वो सेम ब्लेम लगा सकती है. कुछ ने ये भी लिखा कि वाइब इतना सिमिलर इसलिए लग रहा है बिकॉज दी सेम ओवर सैचुरेटेड फिल्म फोटोग्राफी एस्थेटिक्स हैज बीन यूज्ड. ये भी एक कॉमेंट था जिसमें पॉइंट आउट किया गया The things she is pointing out, like sitting in a matching hotel robe, hair towel set in front of a breakfast spread, are really not unique enough to claim this. I don't know, I can't see many glaring similarities outside of the location. I did eating food in white clothes first. I also felt like this was a reach. A lot of the examples were certainly not unique visuals for either party. If this woman could see my pics from Greece, she would say I ripped her off too. I can't believe this woman invented dancing in living rooms and white tablecloths. एंड और भी ऐसे कई कमेंट्स थे जिसमें ये बोला जा रहा था कि सारा क्या कर रही है कि तीन चार अलग जो वीडियोस है ना खुद के उसके कुछ सीन्स उठा रही है एंड सेलिना के लव ऑन सॉन्ग से कंपेयर कर रही है. एंड अगर वो ऐसे ही करते रही तो पॉसिबिलिटी है कि कई और आर्टिस्ट के साथ उसको सिमिलर सीन्स देखने मिलेंगे, जैसे फोन पे बात करना, व्हाइट रोब पहनना, ये सब यूनिक नहीं है. फिर सारा का ये भी बोलना था दैट लोकेशन क्योंकि सेम है तो कई चीजें बैकग्राउंड में सेम दिख सकती है, क्योंकि वो लोकेशन पे पहले भी कई बार शूटिंग हो चुका है. And she is not claiming the location because दूसरे artists भी यहाँ पे music videos अपना shoot कर चुके हैं, जैसे Lady Gaga. But according to her, Selena Gomez के Love On music video के जो scenes है and vibe है उसका, वो उसके work से काफी मिलता जुलता है. As if सारा का किसने काम देखा and same replicate करने का try किया. She also stated कि अगर Selena और उसके team को उसका काम पसंद आया था, तो instead of copying her, उन्हें as art director उसे hire करना चाहिए था. तो ये था सारा का claim and Selena के side से कोई response अभी तक नहीं आया है. अब ये सेम कंट्रोवर्सी ना 2018 में भी हो चुका है.
उस वक्त पे भी ये बोला गया था कि सेलिना इज कॉपिंग सारा। तब सारा के जो क्लेम्स थे ना वो स्ट्रॉन्ग नहीं थे, क्योंकि वो सीन्स के ऊपर बात नहीं कर रही थी, बट शी वाज एम्फसाइजिंग दैट वो अपने खुद के काम में ना कई बार सबटाइटल्स वगैरह यूज करती है, एंड ऐसा विंटेज लुक बार बार यूज करती है। एंड सिमिलर चीज सेलिना के बैक टू यू सॉन्ग में भी देखने मिल रहा है, जहाँ पे शी इज यूजिंग सबटाइटल्स एंड म्यूजिक वीडियो विंटेज वाइब दे रहा है। एंड इसी वजह से वो सबटाइटल्स वाले क्लेम को ना किसने सपोर्ट नहीं किया। कई लोगों का ये कहना था कि सारा ने थोड़ी सबटाइटल्स का कंसेप्ट लाया है, ये तो कई ईयर से चल रहा है, कई आर्टिस्ट यूज कर रहे हैं, प्लस ये जो विंटेज थीम है वो अलग अलग आर्टिस्ट नॉर्मली इसके पहले भी यूज कर चुके हैं। इट इज नॉट समथिंग दैट सारा इज इंट्रोड्यूस्ड। उस वक्त पे ऐसे कॉमेंट्स देखने मिले जिसमें लिखा गया था, देन यू शुड सू एवरी टीवी शो फॉर कॉपिंग योर सबटाइटल्स, ऑकवर्ड मोमेंट व्हेन सेलिना डजंट इवन हैव अ क्लू हु यू आर, यू जस्ट वांट अटेंशन। बट इस बार सारा ने ना सीन्स पे फोकस किया है। अभी सारा का वो जो रीसेंट रील था वो देखने के बाद कई सेलिना के फैंस ने ये कमेंट करना शुरू कर दिया कि सारा खुद जो है ना वो ओल्ड फिल्मों के सीन्स उठा के कॉपी करती है। जैसे एक कमेंट था जिसमें लिखा गया, यू स्टोल द ईटिंग फूड इन बाथटब फ्रॉम गमो द मूवी, आई कैन काउंट डजन्स ऑफ इमेजेस आइडियाज इन हियर दैट आर टेकन फ्रॉम ओल्डर फिल्म्स एंड म्यूजिक वीडियोज, सी हाउ दैट वर्क्स। कुछ लोगों का यहाँ पे ये भी कहना था कि सेलिना गोमेज थोड़ी डिसाइड करती है कि वो कैसे डायरेक्ट करेगी अपने म्यूजिक वीडियो को, या कौन सा आउटफिट पहनेगी, या कैसे डांस करेगी। बिहाइंड द कैमरा जो भी होता होगा वो उसको डायरेक्ट करता होगा। तो देयर इज अ हाई पॉसिबिलिटी कि सेलिना गोमेज ने अपने म्यूजिक वीडियो के लिए जो टीम हायर किया होगा उन्होंने शायद सारा का काम देखा होगा एंड दे माइट हैव ट्राइड टू रेप्लिकेट इट। तो पॉसिबिलिटीज यहाँ पे कई सारी है। जब तक सेलिना या उसकी टीम से कोई रिस्पॉन्स नहीं आता इट वॉन्ट बी क्लियर। सो यहाँ दैट्स इट फॉर दिस वीडियो। डू लेट मी नो कि सेलिना गोमेज का जो लव ऑन सॉन्ग है क्या आपको काफी ज्यादा सिमिलर लग रहा है सारा के शॉर्ट फिल्म से। एंड इफ यू वॉन्ट यून फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें, और ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें। थैंक यू।